दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रशांत शुक्ला आपकी अपनी चैनल डॉक्टर प्रशांत शुक्ला आयुर्वेदाचार्य पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक बेहतरीन दवा, एक बेहतरीन शास्त्रीय योग, आयुर्वेद का ग्रंथों में वर्णित बेहतरीन योग जो आपके शरीर में ताकत को बहुत ज्यादा बढ़ाता है, आपके हृदय मस्तिष्क, हृदय को, हार्ट को, दिमाग को, ब्रेन को, किडनी फंक्शंस को, पाचन प्रक्रिया को तथा शरीर में दोषों के संतुलन को अच्छा रखता है तथा हमारे शरीर में होने वाले वात विकार यानी ज्यादा दर्द होना, ज्यादा कमजोरी महसूस होना, चक्कर आना, ब्लड प्रेशर का बढ़ना या गिरना, थकान महसूस होना, सर्दी खांसी होना, बुखार ज्यादा आना और इम्यूनिटी की कमी से होने वाले रोग जैसे छींके ज्यादा आना, सर्दी बुखार होना, शरीर में दर्द बना रहना, हमेशा थकान सी बनी रहना, भूख की कमी होना, पाचन व्यवस्था दुरुस्त ना होना, आंखों में दिक्कतें होना या फिर आंखों में नजरों में नजर जो दृष्टि है उसमें कमजोरी आना या दूसरी समस्याएं जैसे कि शरीर में स्फूर्ति और उत्साह का ना होना, इन सभी के लिए बेहतरीन योग है जिसका नाम है दोस्तों त्रैलोक्य चिंतामणि रस, जिसका नाम है त्रैलोक्य चिंतामणि रस। ये त्रैलोक्य चिंतामणि रस मेरे हाथ में है जो कि वैद्यनाथ कंपनी का है। दोस्तों, आपको भी डाबर, वैद्यनाथ, ऊंझा या झंडू इन चारों कंपनियों में से किसी एक कंपनी या दूध पापेश्वर 5 कंपनियों में से किसी एक कंपनी का यूज करना है, जो कि मेरा अनुभव रहा है कि इन कंपनियों की दवाइयां बहुत बेहतर होती हैं और इनका उपयोग आप कर सकते हैं निर्भीक होके और इनकी गुणवत्ता अच्छी होती है, क्वालिटी अच्छी होती है, तो वो ही सलाह मैं आपको दूंगा। और दोस्तों, यदि आप इसको आसानी से बुलवाना चाहते हैं, बहुत ज्यादा छूट पर बुलवाना चाहते हैं, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अमेजोन की लिंक दी हुई है, उस पर क्लिक करके आप बहुत ज्यादा छूट पर आसानी से घर बैठे इस दवा को बुलवा सकते हैं और घर दवा आने पर पैसा चुका सकते हैं, यानी बिल्कुल सरलता से, सहूलियत के साथ दवा आपके पास पहुंच जाएगी और तभी आपको पैसा चुकाना है और बहुत कम दाम पर और बहुत कम समय में ये दवाइयां आपके पास पहुंच जाती हैं। तो दोस्तों, इस औषधि का नाम है त्रैलोक्य चिंतामणि रस। त्रैलोक्य चिंतामणि रस, इसका अर्थ आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो रस है ये स्वर्ण व मोती भस्म युक्त है, यानी इसमें सोने की भस्म और मोती की भस्म मिलाई गई है। साथ ही इसके घटक क्या क्या है, इसमें ऐसी डब्बी निकलती है, इस तरीके की एक डब्बी निकलती है, ये इस तरीके की डब्बी, ये मेरे पास वैद्यनाथ का है, डाबर और दूसरी कंपनियों में अलग तरीके की डब्बी निकलती होगी, ये वैद्यनाथ का है मेरे पास, ऐसी डिब्बी निकलती है, ठीक है। और ऐसा एक रैपर निकलता है जिसमें इसके साधारण गुण और इसके जो कंटेंट्स हैं, जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो बताए गए हैं। इसमें शुद्ध पारद मिला हुआ है, शुद्ध गंधक है, हीरे की भस्म है, स्वर्ण भस्म है, चांदी भस्म है, तीक्ष्ण लोह भस्म है, अभ्रक भस्म है, ताम्र भस्म है, मोती भस्म है, शंख भस्म है, प्रवाल भस्म है, शुद्ध मैंसिल है और शुद्ध हरताल है। तो दोस्तों, जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं उसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि शरीर में होने वाली किसी भी प्रकार की कमी, चाहे वो मिनरल्स की कमी हो, विटामिन की कमी हो, कैल्शियम की कमी हो या फिर इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह की कमी हो, शरीर में हड्डियों में आने वाली कमजोरी, थकान और शरीर का दुबला पतला होना या शरीर में बहुत ज्यादा चर्बी जमना, शरीर में ताकत ना होना, अंदर से उत्साह ना होना और मैथुन शक्ति का ना होना, कमजोरी होना और दूसरी समस्याएं पैदा होना पुरुषों की विशेष समस्याओं में, तथा वात, जो वात जनित रोग होते हैं जिनमें शरीर में हाथ पैर में दर्द होता है, बहुत ज्यादा दुष्कर जो व्याधियां होती हैं जैसे कि लकवा है, साइटिका है और साथ में आम बात है, गठिया है, र्यूमेटाइड अर्थराइटिस है, कमर दर्द होना, पीठ दर्द होना, घुटने का दर्द होना, ज्वाइंट्स में दर्द और सूजन होना, साथ ही साथ हड्डियों की कमजोरी के कारण होने वाले ऑस्टियोपोरोसिस में तथा ऑस्टियोआर्थराइटिस में, जहां पर कट-कट की आवाज घुटनों से या हाथ से आती है और जिन रोगों में व्यक्ति में बहुत ज्यादा कमजोरी महसूस हो जाती है, लगातार कोई बड़ी बीमारी बने रहने के बाद जो कमजोरी आती है उसमें, तथा जब बरसात में व्यक्ति को ठंडी हवा के कारण या ठंड में ठंडी हवा के कारण व्यक्ति को शरीर में सर्दी खांसी की समस्या आ जाती है, भारीपन महसूस होता है, जुकाम रहता है, न्यूमोनिया रहता है और भूख की कमी हो जाती है, भूख नहीं लगती अच्छे से, तो भूख की कमी में भी बहुत अच्छा काम करती है, शरीर में ताकत अच्छी बनती है, शरीर में धातु क्षय खत्म होता है, धात वगैरह के रोग खत्म होते हैं और रस, रक्त, मांस में, अस्थि, मज्जा, शुक्र आदि धातुएं परिपूर्ण मात्रा में बनती है जिससे शरीर स्वस्थ रहता है
वर्ण कॉम्प्लेक्शन अच्छा होता है, रंग अच्छा हो जाता है, कलर अच्छा हो जाता है और शरीर बिल्कुल स्वस्थ हो जाता है। यानी कि जो वृद्धावस्था के लोग भी इसका सेवन करते हैं तो वो अपनी उम्र से 5-10 साल कम के ही लगते हैं यदि लगातार इसका प्रयोग करते हैं। इसमें जनरली इन्होंने जो इसमें गुण बताए, उन्होंने बोला कि शरीर को शक्ति प्रदान करने में सहायक, पाचन शक्ति सुधारने में सहायक है, खांसी, बवासीर, भगंदर और कमर दर्द की बीमारी में बहुत उपयोगी है। यानी कि फिस्टुला में और पाइल्स में भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, वर्षा ऋतु में अधिक ठंडी हवा के कारण उत्पन्न तकलीफें, छाती में कफ का संचय होना, शरीर भारी मालूम होना और उल्टी की बार बार इच्छा होने में बहुत ज्यादा उपयोगी है। तो दोस्तों, ये थे इसके अमूल्य गुण, बहुमूल्य गुण। अनुभूत योग है दोस्तों, बहुत अच्छा कार्य करता है। आप हर रोग में इसका प्रयोग कर सकते हैं और इसमें ऐसी ऐसी चीजें मिलाई गई हैं जो हमारे शरीर को पूरी तरह स्वस्थ बनाकर, शक्तिशाली बनाकर रोगों को और कमजोरी को पूरी तरह दूर करने में सक्षम है। तो जरूर इसका प्रयोग करिए। इसका प्रयोग आपको कैसे करना है, इन्होंने लिखा है जनरल की एक टैबलेट सुबह शाम या चिकित्सक के परामर्शानुसार लीजिए। तो इसमें टैबलेट देखिए, जो इसमें एक टैबलेट निकलती है वो लगभग 125 mg की एक टैबलेट होती है। ये देखिए, इस तरीके की टैबलेट आती है दोस्तों, इस तरीके की टैबलेट आती है। 125 mg की एक टैबलेट रहती है और यदि ये चूर्ण फॉर्म में आता है तो आपको 125 mg सुबह, 125 mg शाम शहद के साथ या दूध के साथ या पानी के साथ इसका सेवन खाने के 1 घंटे बाद सुबह शाम कर सकते हैं। किसी भी बड़ी व्याधि में, किसी भी लंबी व्याधि में, वात जनित रोगों में, हार्ट की डिसीजेस में, हृदय के रोगों में इसका प्रयोग किया जा सकता है, कमजोरी में इसका प्रयोग किया जा सकता है, लिवर के यानी पेट के रोगों में इसका प्रयोग किया जा सकता है, लंबी बीमारी के बाद होने वाली थकान, कमजोरी, खून की कमी, शरीर में कैल्शियम की कमी, विटामिन मिनरल्स की कमी, हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरथायराइडिज्म इसका उपयोग किया जा सकता है। साथ ही साथ वात जनित जितने भी रोग हैं, चाहे लकवा है, आम बात है, गठिया है, कमर दर्द है, शरीर का दर्द है, घुटनों का दर्द है, सूजन है, उसमें इसका प्रयोग अचूक है। तो दोस्तों, इसका प्रयोग किया जा सकता है। अब इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत जो है ये 10 गोलियां 590 रुपए की आती है, क्योंकि स्वर्ण और चांदी की भस्म, हीरे की भस्म जैसी अमूल्य चीजें, अनमोल चीजें इसमें मिलाई गई हैं, इसलिए ये महंगी है। परंतु दोस्तों, इसका जो आराम है, इसका जो रिलीफ परसेंटेज है, इसका जो साध्यत्व है और इसका जो गुण है, वो लाख रुपए की दवा भी नहीं दे सकती। तो 590 रुपए तो बहुत सस्ता है और अमेजोन से आप इसको बुलवा सकते हैं और भी कम मूल्य में ये आपको मिल जाती है। तो दोस्तों, जरूर इसका प्रयोग करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, फेसबुक, फैमिली मेंबर्स और फ्रेंड सर्किल में, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा मिल सके। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का निशान जरूर दबा दीजिए, ताकि आगे आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। और वीडियो यदि अच्छा लगता है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, शेयर जरूर करें, कमेंट जरूर करें वीडियो कैसा लगा और किन टॉपिक्स पर वीडियो बनाना चाहिए। जिन टॉपिक्स पर मुझे ज्यादा कमेंट्स मिलेंगे उन टॉपिक पर मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा, ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूं। और दोस्तों, यदि मुझसे दवा बुलवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, उस पर अपनी सारी समस्या, और यहाँ स्क्रीन पर भी मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, वीडियो के स्टार्टिंग में भी व्हाट्सएप नंबर, उस पर अपनी सारी समस्या, नाम, नंबर, पता, पिन कोड, दिक्कत क्या क्या है, कब से, रिपोर्ट की फोटो व्हाट्सएप कर दीजिए। उसके बाद मैं आपको मैसेज करूंगा फॉर कॉल, देन कॉल मी, तब बताऊंगा कितने माह दवा चलानी, 1 माह की दवा की कीमत क्या है, वह कीमत एडवांस पेमेंट करके दवा बुलवा सकते हैं, या 500 रुपए प्रिस्क्रिप्शन फीस जमा करके अपने बजट के अंदर मुझसे दवाइयां प्रिस्क्राइब करा सकते हैं। तो दोस्तों, ये हैं 2 विकल्प जिनके तहत या तो आप दवा बुलवा सकते हैं या अपने बजट में मुझसे दवा प्रिस्क्राइब करा सकते हैं। आपको ये विकल्प बहुत अच्छे लगे होंगे, ये मैं समझता हूं। तो दोस्तों, आपने इतना बहुमूल्य समय दिया, इतना कीमती समय दिया, उसके लिए कोटिशा धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।